प्रेज लॉर्ड जय की। स्वागत है आपका परमेश्वर की जीवित भयंकर उपस्थिति में। स्वागत है आपका इंदौर प्रार्थना भवन में, वो भवन जो परमेश्वर ने आवाज़ पे बना है, चमत्कारी भवन में। सुबह के 4 बजे रहे और 10 तारीख को आप ये वीडियो देख रहे हो। 10 तारीख को बनी है ये। चाहे बेशक आप 10 तारीख को ही देख रहे हो या किसी भी टाइम देख रहे हो और किसी भी जगह देख रहे हो, चाहे वो चैन प्रार्थना में हो, चाहे वो सुबह की प्रार्थना में हो, चाहे वो रात की प्रार्थना में हो, हर एक चैनल पर और हर एक टाइम पर आपका स्वागत है। बहुत खास है, आवाज़ देखकर प्रार्थना बोली गई है, बनाई गई है परमेश्वर के द्वारा। आइए सब कुछ बताऊंगा, पहले प्रार्थना करते। धन्यवाद करते हुए पिता परमेश्वर, आज का वचन प्रार्थना संदेश आंखें खोल देगा, मैं विश्वास करता हूँ। और ये एक बहुत बड़ा पिता तूने पैगाम दिया है लोगों के लिए, मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। आपकी उपस्थिति यहाँ पर है, मैं विश्वास करता हूँ यीशु मसीह के नाम से, आमीन। सच में परमेश्वर यहाँ पर है। आज 10 तारीख के जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे, यानी कि जब मैं बोल रहा हूँ, सुबह के टाइम है, बहुत प्रार्थना है और यहाँ से मुझे हैदराबाद जाना है कल टेम्पल। परमेश्वर धन्यवाद करते हुए 9 तारीख को 21 दिन की फास्टिंग खत्म हुई हमारी, 8 तारीख को, 8 अक्टूबर को, और परमेश्वर 9 तारीख को इंदौर प्रार्थना भवन भेजना एक दिन के लिए, प्रॉफिट नैन्सी की जन्मदिन पर। और उसके बाद से मुझे वहाँ जाना था हैदराबाद। सुबह का टाइम था, मेरी आँख खुली रात के 3 बजे, क्योंकि सुबह अर्ली मॉर्निंग जाना था। और जब मैं फ्रेश नहाने का यहाँ और प्रार्थना कर रहा था, परमेश्वर है ना, प्रभु ने नहाते नहाते देखो एक वर्ड दिया, और एक वो वर्ड है जो आपको बहुत कुछ देगा यीशु मसीह के नाम में। देखिए, परमेश्वर ने जब से मिनिस्ट्री दी, प्रभु बढ़ा रहा है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। मेरी बात सुनना, और जो लोग इसमें जुड़ेंगे वो भी बढ़ेंगे यीशु मसीह के नाम पे। और ये बात लिखित है, और खुदा ने आज ये भोर की प्रार्थना में भी साबित किया है। इस समय भी परमेश्वर हमारे पास है। अभी तक जो भी आपने हेल्प करी है, जो भी हेल्प करी अभी तक, जब से मिनिस्ट्री है, जो 5 साल से हेल्प कर रहा है, 4 साल से कर रहा है, या 5 दिन से कर रहा है, या पहली बार कर रहा है, या अब करेगा, खुदा ने आप सबके लिए एक पैगाम दे दिया आज, सबके लिए बिल्कुल दे दिया। वो हेल्प इंदौर प्रार्थना भवन के लिए, या राशि प्रार्थना भवन के लिए, किसी प्रार्थना भवन के लिए, या मेरे टूर के लिए, है ना, विजिट के लिए, मेरे फ़ोन के लिए, जो भी आपने अभी तक हेल्प करी है ना, या अब जो पंजाब जाने के लिए हेल्प करेगा, कैसे भी हेल्प करेगा, परमेश्वर ने एक वादा कर दिया है। इंदौर प्रार्थना भवन से बड़ी घोषणा है आपके लिए, अब निराश ना हो। अगर आपको लगता होगा कि हम हेल्प करके क्या फ़ायदा होगा, बहुत हेल्प कर दी है, अपने रोक देते हैं, है ना, वो शैतान की आवाज़ है। क्योंकि परमेश्वर आज जो 3 बजे मुझे आवाज़ दी, नहाते नहाते, पौने 4 बजे, तो परमेश्वर वो आवाज़ दी और वो वचन दिया जो कहते हैं ना, पूरे भूसे के ढेर में सुई को ढूंढना। एक आवाज़ दी, क्लियर आवाज़। वही आवाज़ लेकर मैं आपके सामने आया हूँ। अगर आपका मन छोटा हो गया और आप डर रहे हो हेल्प करने से, या आपको लग रहा है कि हेल्प करने से क्या होगा, तो आज परमेश्वर ने वादा करा है। या आप ये सोच रहे हो कि भाई पंजाब शिफ्ट हो रहे हैं और उनकी हम हेल्प करनी है, तो क्या मिलेगा। चाहे देखो मैंने क्या कहा, चाहे 5 साल से हेल्प कर रहा हूँ, चाहे आज कर रहा हूँ या अब करेगा, है ना, उन सब के लिए एक ही पैगाम है, और पैगाम बड़ा है। आमीन, पैगाम बड़ा है, क्योंकि आप परमेश्वर के राज्य में बोल रहे हो। आप परमेश्वर के दास के नहीं, बल्कि हम एक परमेश्वर के राज्य को बढ़ाने के लिए आगे बढ़ा। खुदा यहाँ पर है, आमीन। देखिए, मैं आपको प्रतिफल नहीं दे सकता, आपने जो दिया है ना, परमेश्वर को रिटर्न देगा। ठीक है, कुछ मदद ऐसी होती है जो हम उसको रिटर्न दे सकते हैं, है ना, लेकर दे सकते हैं, लेकिन परमेश्वर जो देगा वो अद्भुत देगा। और प्रभु ने आज वादा कर दिया है, ये वादा कर दिया है, और ये वाक्य में है, ये बहुत बड़ा पैगाम है। आइए वचन में जाकर प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद करते पिता, आज का पैगाम अद्भुत है, मैं विश्वास करता हूँ। ये वचन तूने बहुत आवाज़ देकर दिया है, मैं परमेश्वर धन्यवाद करता हूँ यीशु मसीह के नाम से, आमीन। देखिए, बिना आवाज़ के मैं आगे नहीं बढ़ता हूँ, आपको पता है। अभी मेरे जाने का टाइम है और शॉर्ट टाइम में ये वीडियो बन रही है ना। मुझे यहाँ से कल जाना है 4:30 5 बजे करीब, 5 बजे करीब निकल जाना है, लेकिन अभी टाइम है मेरे पास, तो मैंने उस टाइम में परमेश्वर को, है ना, परमेश्वर को मैसेज है, उसको कैच करके आपको सुना रहा हूँ। ये आवाज़ मेरी नहीं है, परमेश्वर की है। और अभी तक आपने, चाहे कोई भी मिनिस्ट्री में आपने मदद करी है, परमेश्वर की धन्यवाद करता हूँ, आप देने वाले हो, और खुदा आपको अब रिटर्न देगा यीशु मसीह के नाम में। मैंने ये वचन आज तक नहीं दिया होगा, ये मुझे पता है, और ये पहली बार ये वचन है, और आप भी हैरान हो जाओगे। ये वचन नहीं पढ़ा गया, है ना, बाइबल पढ़ रखी है मैंने, लेकिन ये देखो ये वचन कैसे परमेश्वर मुझे दिया, क्योंकि अब आप मदद कर रहे हो, है ना, मेरे निजी मकान के लिए मदद कर रहे हो, जो परमेश्वर का उगाई करे, सपोर्ट कर रहे हो। पर आप सब कुछ मिनिस्ट्री की भी करी, वो भी प्रभु देखेगा, प्रभु के दास की मदद कर रहे हो, ये भी देखेगा, है ना। अभी मैं जैसे हैदराबाद जा रहा हूँ, है ना, वहाँ भी परमेश्वर अद्भुत काम कर रहा है और करेगा, क्योंकि कल टेम्पल प्रभु का घर है, वो आपके लिए प्रार्थना करूंगा। देखो, प्रभु ने एक वचन दिया है मुझे,
नीति वचन 11 और उसका 25वां वचन, नीति वचन 11 अध्याय उसका 25वां वचन क्या कहता है? जरा ध्यान से सुनना और समझने की कोशिश करना। उद्धार प्राणी हष्ट पुष्ट हो जाता है और जो दूसरों की खेती सींचता है उसकी भी सींची जाएगी। आमीन। जो दूसरों की खेती सींचता है, दूसरों के खेत में मदद करता है, हेल्प करता है किसी भी एंगल से, जब वो घर बनाएगा तो उसकी भी क्या होगी? सींची जाएगी। क्या बात है! मैंने क्या कहा है? अभी तक आपने दूसरों के यानी कि अपने आप को भूल कर, है ना, परमेश्वर के दास, मिनिस्ट्री, प्रभु घर के लिए, प्रभु के भवन के लिए परमेश्वर का घर बनाओगे, वो आपका घर बनाएगा। परमेश्वर के दास के परिवार और परमेश्वर के दास के प्रति जो आपका लगाव है, मैं सच कहता हूं, ये वचन प्रभु ने तभी दिया है। खुदा के घर, खुदा के दास का घर, है ना, जो बनाता है परमेश्वर उसका घर बनाता है। वक्त आ गया है। अब क्या लिखा है? जो दूसरों की खेती सींचता है उसकी भी सींच जाएगी। जब ये वचन पढ़ा तो ये वचन देखो, ये वचन पढ़ते के साथ ही मुझे अपना भी ध्यान गया, आपका भी गया। जब परमेश्वर ने मुझसे ये काम करा है, दूसरों की खेती सींचना, तो आज मुझे जरूरत है तो परमेश्वर उससे पीछे नहीं हटेगा, यीशु मसीह के नाम में। आमीन। और जब यही वचन आपके लिए भी है, जब आपने अभी तक राज्य किया है तो अब आपकी जरूरत है, परमेश्वर पीछे नहीं हटेगा, यीशु मसीह के नाम में। और मैं सच कहता हूँ, खुदा मेहरबान है, इस समय अद्भुत कार्य कर रहा है। मैं कह रहा ना, 21 दिन बाद जो फास्टिंग में बदलाव होगा बहुत बड़ा होगा, और हो गया है। आज सुबह 4 बजे बहुत बड़ा बदलाव परमेश्वर ने करा है। एक वाचा बांधी है मुझसे और वो वाचा पूरी करेगा परमेश्वर। मैं सच कहता हूँ, ये 3 महीने इतिहास रच देंगे हम और आप। ये वचन पुलपिट पर खड़ा होकर घोषणा करता हूँ। आप सोचो तो इतिहास का मतलब क्या है? वो काम जो अभी तक डॉक्टर नहीं कर पा रहे थे। जैसे मैं अंडमान निकोबार में गया, वहाँ एक कमर दर्द, है ना, कब का कमर दर्द है ना, 30 साल पुराना, मतलब पीढ़ी बीत गई और परमेश्वर ने एक ही झटके में ठीक करा। तो इतिहास रचा नहीं रचा, यानी कि जो इतिहास से नहीं होता परमेश्वर वो काम करा। जो डॉक्टर, जो वकील, जो कोई नहीं कर सकता वो परमेश्वर कर सकता है। आज खुदा का दास इस चमत्कारी भवन से, परमेश्वर का प्रिय भवन से, और यहाँ पर खड़ा होकर खुदा की हजूरी में घोषणा करता है, जो दूसरों की खेती सींचता है उसकी सींची जाएगी। मैं सच कहता हूँ, अब वो वक्त आ गया है कि परमेश्वर आपकी खेती पर अब फसल उगाए, यीशु मसीह के नाम है। वो खेती आपके बच्चों की है, यानी कि आपके बच्चों के रूप में है, आपकी प्रॉपर्टी के रूप में, आपकी स्पिरिचुअल लाइफ के रूप में है। खेती मतलब क्या? आप ये नहीं कि आप सोचो हम खेत कहाँ है ना, दूसरों के खेत में, यानी कि अपने घर को, अपने परिवार को, अपने आप को भूल कर जब हम दूसरों में खेती, यानी कि दूसरों के लाइफ में हम काम करते हैं, परमेश्वर की हजूरी में हम उसकी मदद करते हैं, कैसे भी जब हम पुकारेंगे तो परमेश्वर सुनेगा। आज खुदा सुनने वाला परमेश्वर है। आमीन। और मैं सच कहता हूँ, मैंने क्या कहा है, अभी तक जो आप इसमें से जुड़े हुए हो, कोई 5 साल जुड़ा हुआ है, कोई 7 साल जुड़ा हुआ है, कोई 3 साल जुड़ा हुआ है, कोई अब, या जो जुड़ेगा नया भी, सबको प्रतिफल मिल रहा है यीशु मसीह के नाम में। सबको प्रतिफल मिलेगा। याद रखना, आपने कैसी मदद करी, लेकिन आज जो मदद आप कर रहे हो, दूसरों की खेती सी जाएगी, उसकी भी सींची जाएगी। और आज वो समय आ चुका है। मैं सच कह रहा हूं, पीछे मत हटना। खुदा आपके लिए आगे बढ़ चुका है। परमेश्वर अद्भुत कार्य कर रहा है। आपके अभी तक के हेल्प का सारा बदला अब देगा परमेश्वर। आपके अभी तक के बोने का, अभी तक के सारे उस बलिदान का अब हिसाब परमेश्वर आपको देने वाला है। एक बड़ा हिसाब प्रभु आपको देने वाला है। विश्वास करते हो तो हर एक इंसान रिसीव करे तीमर आमीन बोलकर, और आज अपनी लाइफ में एक बड़े चमत्कार को देखना। आमीन। आइए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद करते हैं मेरे परमेश्वर, धन्यवाद करता हूँ तेरे भवन में, जीवित भवन में मैं घोषणा करता हूँ, वाक्य में 21 फास्टिंग के बाद जो हमारा लाइफ है वो अद्भुत हो रहा है। मैं कोई धन्यवाद करता हूँ। वाक्य में पिता, तो दूसरों की खेती सींचता है उसकी भी सींच जाएगी। आज वो समय आ चुका है पिता। ये आपने कहा है मेरे परमेश्वर, जैसे आपने मेरी लाइफ में दूध भेजे, वैसे आज आप हर एक की लाइफ में दूध भेज रहे हो पिता। जो आपने यहाँ से मदद करी पिता, आज वही रिटर्न कर रहे हो। मैं विश्वास करता हूँ आज तेरा परिवार जो मुझे सुन रहा है, तेरी प्रजा के लोग जो इस मिनिस्ट्री में मदद कर चुके हैं और करेंगे मेरे परमेश्वर, आज वो किसी प्रकार से गरीब नहीं रहेंगे, किसी प्रकार से पिता अकेले नहीं रहेंगे, कि अब आप इनका प्रतिफल देने आ रहे हो। मैं घोषणा करता हूं पिता, और आपने जो वादा करा है, जो वाचा बांधी है, पूरी होगी। इस इंदो प्रातः भवन से मैं बड़ी घोषणा करता हूं तेरा दास भविष्यता बेटा होने के नाते, और ये आज से हमारे सबके जीवन पूरा होगा। मैं विश्वास करता हूँ। इनका देना तुझे भाग्य है, इनकी मदद करना तुझे भाग्य। मैं विश्वास करता हूँ अब इनके जीवन में वो काम होंगे जो अभी तक इन्होंने ना देखे, ना सुने, ना सोचे होंगे। हाँ और आमीन के साथ पिता, आश्चर्यक्रम का परमेश्वर तू, और आज आश्चर्यक्रम होगा। मैं विश्वास करता हूं, और आज नहीं आज से होना शुरू हो गया। मैं विश्वास करता हूं यीशु मसीह के नाम से। आमीन। गॉड ब्लेस यू। प्रभु आपका आशीष दे। याद रखना, परमेश्वर बढ़ा रहा है, बहुतायत से बढ़ाएगा आपको, आपके परिवार को।
मदद जिसने भी करी है और जो करना चाहता है अब, परमेश्वर उसको 1000 गुना देने वाला है। गॉड ब्लेस यू। प्रभु आपका आशीष दे। जय मसीह की।